समुद्र के बीचों बीच तैर रही है एक छोटी सी नाव। नाव में बैठा है एक बच्चा, भूख से रो रहा है लगातार। उसके पास बैठी है उसकी प्यारी बिल्ली, बेबस आंखों से देख रही है। बच्चा रोता है, खाना चाहता है, लेकिन चारों ओर बस अनंत जल ही जल। बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, जैसे समुद्र से प्रार्थना कर रही हो, इस बच्चे को बचा लो। दिन बीत जाता है, सूरज लाल आसमान में ढल जाता है। बच्चा थककर बिल्ली के सहारे सिर रख देता है। धीरे धीरे उसकी आंखें बंद होने लगती हैं। बिल्ली चुपचाप उसे अपनी बाहों में समेट लेती है और समुद्र की लहरें बस यह कहती जाती हैं, यही है उनकी आखिरी कहानी।